मेरे पास बड़े प्यारे भाई आए हैं हॉट 50i लेके। भाई कह रहे हैं कि यार ये ना इसका रिंगर और स्पीकर हर चीज़ ओके है, कॉल में इनकमिंग आउटगोइंग हर चीज़ एवरीथिंग ओके है, लेकिन जब मैं टिकटॉक ओपन करता हूँ तो टिकटॉक में इसकी आवाज़ नहीं ऑन होती है, यानी इसका स्पीकर काम नहीं करता। तो भाई कह रहे हैं यार बाकी मेरा सारा कुछ ओके है, सिर्फ जस्ट मैं जब टिकटॉक ओपन करता हूँ वहाँ पे उसकी लाउड स्पीकर की आवाज़ नहीं आती है। और ज़रूरी नहीं होता कि ये आपके सॉफ्टवेयर का इशू हो। भाई कह रहे हैं मेरे मोबाइल का सॉफ्टवेयर कर दो, ये सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम नहीं होती है, जस्ट सेल फ़ोन को ऑन ऑफ कर लें या रीस्टार्ट कर लें। रीसेट नहीं करना, उससे डाटा डिलीट हो जाएगा। जस्ट रीस्टार्ट करें, ये छोटे छोटे फॉल्ट क्लियर हो जाते हैं। भाई कह रहे मैं 2-3 जगह पे गया था यार, कोई क्या कहता था, कोई क्या कहता था, तो आपके पास किसी ने भेजा है तो मेहरबानी आप कर दें। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको जस्ट ऑन ऑफ किया, इसका मोबाइल ओके हो गया। ये देखें आवाज़ आ रही है, छोटा सा इशू था। बेस्ट ऑफ लक।